कृपया ध्यान दीजिए। 12,715 सचखंड एक्सप्रेस भोपाल आगरा कैंट के रास्ते नांदेड़ से आने वाली, पानीपत अंबाला कैंट के रास्ते अमृतसर को जाने वाली प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर आ रही है। May I have your attention please? 12715 सचखंड एक्सप्रेस From Nanded via Bhopal, Agra Cant to Amritsar via Panipat, Ambala Cant is arriving on platform number 3. कृपया ध्यान दीजिए। 12,715 सचखंड एक्सप्रेस भोपाल आगरा कैंट के रास्ते नांदेड़ से आने वाली, पानीपत अंबाला कैंट के रास्ते अमृतसर को जाने वाली प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर आ रही है। May I have your attention please? 12715 सचखंड एक्सप्रेस From Nanded via Bhopal, Agra Cant to Amritsar via Panipat, Ambala Cant is arriving on platform number 3. कृपया ध्यान दीजिए। 12,715 सचखंड एक्सप्रेस भोपाल आगरा कैंट के रास्ते नांदेड़ से आने वाली, पानीपत अंबाला कैंट के रास्ते अमृतसर को जाने वाली प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर आ रही है। May I have your attention please? 12715 सचखंड एक्सप्रेस From Nanded via Bhopal, Agra Cant to Amritsar via Panipat, Ambala Cant is arriving on platform number 3. कृपया ध्यान दीजिए। 12,715 सचखंड एक्सप्रेस भोपाल आगरा कैंट के रास्ते नांदेड़ से आने वाली, पानीपत अंबाला कैंट के रास्ते अमृतसर को जाने वाली प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर आ रही है। May I have your attention please? 12715 सचखंड एक्सप्रेस From Nanded via Bhopal, Agra Cant to Amritsar via Panipat, Ambala Cant is arriving on platform number 3. बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है।